हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज एक अनाउंसमेंट कर दी थी। बहुत टाइम से हम कहीं निकले नहीं थे। लास्ट टाइम शिमला गए थे, शिमला के बाद कहीं निकले ही नहीं है। तो प्लान बन रहा है हमारा इधर तो नैनीताल का या फिर शिमला का, है ना। बिल्कुल बिल्कुल पक्का। तो मैं जा रहा हूँ, भाई साहब जा रहा है, वही लड़का मुझे नहीं ले जा रहे, ये देख लेना, ये नहीं जाएगा। तो दोस्तों हुआ यह है कि हमारी गाड़ी में चार्जिंग पॉइंट नहीं है, क्योंकि जब कहीं टूर कर रहे होते हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत चार्जिंग की रह जाती है। और जितना भी हिली एरियाज है ना, वहाँ पे बैटरी जल्दी जाती है, आप लोगों को सबको पता ही है, मोस्टली सब जानते ही हैं। तो उसके लिए हमें चार्जिंग पॉइंट लगवाना है। तो अभी हमारा प्लान बन रहा है करोल बाग जाने का, और हम रास्ते में भी हैं। अभी उसमें कुछ चार्जिंग पॉइंट लगवाना है, कुछ गेट नहीं खुल रहा है यहाँ पर महाराजा वो महाराज नहीं देखा, मतलब ऐसे हैं कि बस कुछ पूछो। तो जा रहे हैं, फिर चार्जिंग पॉइंट लगवा के देखते हैं कि क्या। तो यार हम दोनों तो स्मार्ट हैं, मैं ही स्मार्ट हूँ तीनों में, ऐसा लग रहा है मुझे। क्योंकि ये देखो झब्बू, इनके बाल कितने बुरे हो रहे हैं, और वो इतना कालिया है, मैं ही गोरा हूँ यार घर में। फेयर लवली लगाया भाई साहब, फेयर लवली। हमारी गाड़ी का गेट भी खराब हो रहा है, और कुछ एसेसरीज भी लगवा देंगे जब जा रहे हैं। हाँ उधर ही मुड़ना है हमें, तो उसी प्लान से रिगार्डिंग जा रहे हैं। और इस बार कुछ नया है, इस बार हम फैमिली को लेके जा रहे हैं। और भैया हमारे गए नैनीताल 2-3 बार जा चुके हैं, मेरा फर्स्ट टाइम है कि मैं नहीं गया कभी नैनीताल। और भाई हमारे साथ तो पॉपट हुआ था, हम नैनीताल गए तो। ये लड़का जा चुका है, पीछे वाला जो काला सा लड़का दिख रहा है ना, वो जा चुका है। वो पॉपट हो गया, पॉपट। लेकिन बुरा मानने वाली बात नहीं है, ये मेरा भाई है, लेकिन सगा भाई है, ठीक है, ये भी सगा भाई है। लेकिन इन्होंने बाल ज्यादा कर रखे हैं, नहीं आ रही सगे की। बाद अभी शॉपिंग भी करनी है। मैंने शॉपिंग करी नहीं है, भैया ने करी नहीं है, वो तो जा ही नहीं रहा। तो उसकी तो भाई कपड़े दिलवा देना जरूर। ना दिलवाएंगे, जा तेरे से तो करा लेंगे, जरूर जरूर लाना जी। तो इसको हम कपड़े नहीं दिलवाएंगे क्योंकि कहीं जा ही नहीं रहा है। अभी लेडीज के सबके आ चुके हैं, बस हमारे ही दोनों लॉन्डो के रह गए हैं। तो हम दोनों को लाने हैं, और अभी लौटते में देखते अगर टाइम मिल गया तो कर लेंगे शॉपिंग। थोड़ा सा शेविंग में भी ठीक करानी पड़ेगी ना। मेरी तो ठीक है, मैं तो स्मार्ट। तुम दोनों तो करा लोगे भाई, मेरी तो आती भी ना। ब्लैक कराना ठीक रहेगा ऐसे रहने दो। ब्लैक क्या करोगे, सही तो मेरी तो आती भी ना। उसकी गाड़ी लाती। गाड़ी में एक्सेसरीज लग रही हैं, लाइट हम लगवा रहे हैं नीचे, फॉग लाइट, एंड चार्जिंग पॉइंट भी लगवा दिया। इस दुकान पे हमारा काम हो रहा है। तो आज हमने लाइट का भी काम करा लिया अपनी गाड़ी में, और चार्जिंग पॉइंट भी लग गया। और क्या कराना भैया? कपड़े लेने और जूते लेने बस, जो कि हम नहीं लेने वाले, क्योंकि बहुत रात हो चुकी है और टाइम हो रहा है। बहुत रात तो नहीं कहेंगे इसको, बट 8 बजे तक हमारा रेड टेप का शोरूम वगैरह उधर बंद हो जाता है ना। तो मार्केट नहीं खुली मिलेगी, तो हमको नहीं कुछ मिलने वाला। 8 बजे कहाँ, अब तो लॉकडाउन थोड़ी है साला। चोर क्या कर रहा है पीछे से? और दिखाई दे रहा हूँ मैं, बुलबुल की रानी बनाती गाड़ी। भी क्या रहे वो कह रहा है बुलबुल की गाड़ी बना, बुलबुल की रानी बना दूंगा गाड़ी है। लाइट लग के बुलबुल की रानी बन जाएगी। बुलबुल का नहीं, उसने एक बुलबुल का पैक चढ़ा रखा था इस चक्कर में। उसने पी रखी थी क्या? यस, ड्रिंक के, तभी तो बैकी बातें कर रहा था। तुम कह रहे हो तूने गुस्से में बात कर दी, तो मैंने कुछ कहा ना उससे। भाई ऐसे कभी गुस्से में बात नहीं करी जाती, बेचारा वो मैकेनिक है, तू ऐसे बदतमीजी करेगा। बदतमीजी मैं टेपर वाली करा लो। दोस्तों हमें रेड टेप का शोरूम भी खुला मिल गया था, तो हमने वहाँ जाकर के जो हमें परचेज़ करना था फाइनली हमने परचेज़ किया। जैसा कि आप देख पा रहे हो कि टी शर्ट ली भैया ने, हमारे ने कुछ और भी चीज़ें ली, शूज़ वगैरह लिए हम लोगों ने, तीनों भाइयों ने शूज़ ले लिए थे।
एंड नाउ दोस्तों हम इस ब्लॉग को क्लोज करते हैं एंड जुड़े रहिए नैनीताल ब्लॉग में हमारे साथ और आगे की अपडेट आपको मिलती रहेंगी।